क्या मैं पूरे दिन सिर्फ ट्रायंगल फूड खा के जिंदा रह सकता हूँ या नहीं? तो सुबह के नाश्ते में मेरी बुआ ने मेरे लिए ट्रायंगल पराठा बना दिया, जिसके साथ आलू की सब्जी और चाय पी के तो शुरुआत अच्छी हो गई। फिर मैं बस स्टैंड आके ये वाली शॉप से ये 60 रुपए वाले 2 सैंडविच ले लेता हूँ, जिनका टेस्ट खाने में अच्छा नहीं होता। पर दोपहर को मुझे एक बढ़िया जगह मिल गई, जहाँ पे मैंने 850 रुपए का ये पूरा पिज्जा मंगा लिया। पर खाए तो मैंने 3 ट्रायंगल स्लाइसेस। और शाम को मुझे एक बढ़िया सी बेकरी मिली, जहाँ से मैंने ये ब्लूबेरी चीज केक ले लिया और 90 रुपए। कितना टेस्टी चीज केक। और अभी रात का डिनर बच गया। ढूंढा मैंने बहुत था, लेकिन मुझे मैड एंगल्स मिल गए। चाय के साथ ये 20 रुपए वाला पैकेट खा तो लिया, पर पेट नहीं भरा।